समुद्र के किनारे नीली लहरों के बीच एक नन्हा सा पक्षी चीकू रहता था। उसकी चहकती आवाज के साथ सुबह की हवा बह रही थी। तभी चीकू को भूख लगी और वो अपने पेट को छूते हुए इधर-उधर देखने लगा। अचानक वो समुद्र की तरफ उड़ता है और छपाक की आवाज के साथ एक छोटी मछली पकड़ लेता है। वो रेत पर पड़े पुराने नारियल के खोल को उठाता है और उसमें मछली डाल देता है। फिर लकड़ियों को जमा कर टक टक की आवाज के साथ छोटी सी आग जलाता है। आग की हल्की चटक और उबलते सूप की सिसकारी के बीच नारियल के खोल में मछली पकने लगती है। चारों तरफ लहरें तालियों जैसी आवाज